हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। लेट्स स्टार्ट प्रैक्टिस सेट 1.2। इन दिस क्वेश्चन 1, कंपेयर द फॉलोइंग नंबर। इट्स कैरी 10 सब क्वेश्चन। ओके, इट इज देयर इन योर महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड मैथमेटिक्स टेक्स्ट बुक। सो हियर क्वेश्चन नंबर 1, कंपेयर द फॉलोइंग नंबर। सब क्वेश्चन 1, -7, -2। See students, both the number are negative number. Both the number are negative number. So if both the number are negative, then the number which is smaller, that is actually greater number. So -2 is greater than -7. Is that clear? -2 is greater than -7. Now let's start with solution. Solution. We know that, students, we know that in this sums, the number which carry negative, okay, both the number carry negative sign, and the number which is smaller, actually that number is greater. So for this we will write here one statement. We know that +7 is greater than +2. +7 is greater than +2. But if both the sign are negative, then -7 is less than -2. Is that clear? So here -7 is less than -2. So correct answer is -7 is less than -2. Is that clear, students? Now let's start sub question 2. Sub question 2, 0, -9/5. Here students, 0, first number is 0, and 0 का comparison जो number के साथ है उसका नाम है -9/5. Okay, so -0, -9/5. ठीक है, if we are comparing these two number, then 0 is greater. Why? Because we know that negative number is always less than 0. We know that negative number is always less than 0. And here 0 जो है वो greater है compared to -9/5. So here we will write statement. We know that a negative number is always less than 0. Okay, so answer, 0 is greater than -9/5. Okay students, sum number 3, 8/7, 0. Students, see here, now both these number 8/7 and 0, both, if both the number are positive, okay, 8/7 is positive number. इसका comparison किसके साथ है? 0 के साथ है. That means 8/7 में कोई negative sign नहीं है. If there is no negative sign and both the number are positive, तो हमको देखना है कि actual में कौन सा number greater है. Is that clear? That means 8/7 जो है वो greater number है compared to 0. But what if अगर 8/7 के पास negative sign होती? Yes, अगर 8/7 नेगेटिव होता, -8/7, उसका कंपैरिजन अगर 0 के साथ होता, तो इन दैट केस 0 इज ग्रेटर कंपेयर टू -8/7. बट हियर दिस नंबर इज पॉजिटिव, देखो ये पॉजिटिव नंबर है, तो अगर ये पॉजिटिव नंबर है तो जो नंबर ग्रेटर है वो ही मतलब एक्चुअल में ग्रेटर नंबर है. तो 8/7 इज ग्रेटर कंपेयर टू 0. इज दैट क्लियर? सो हियर वी विल राइट स्टेटमेंट दैट वी नो दैट पॉजिटिव नंबर, वी नो दैट पॉजिटिव नंबर इज ऑलवेज ग्रेटर देन 0. ठीक है, नेगेटिव के लिए क्या लिखते हम लोग? वी नो दैट नेगेटिव नंबर इज ऑलवेज लेस देन 0. नेगेटिव नंबर जो होते हैं वो लेस देन 0 होते हैं, और पॉजिटिव नंबर जो होते हैं वो ग्रेटर देन 0 है. दैट इज व्हाई वी हैव रिटन दिस स्टेटमेंट हियर. वी नो दैट अ पॉजिटिव नंबर इज ऑलवेज ग्रेटर देन 0. ओके, नाउ हियर करेक्ट आंसर इज 8/7 इज ग्रेटर देन 0. सो हियर वी विल राइट आंसर, 8/7 is greater than 0. Is that clear? See this red box. Red box is answer. Okay. See this red box. Okay. 8/7 is greater than 0.
Is that clear? Now, let's start sub-question 4. Sub-question 4, minus 5 upon 4, comma 1 upon 4. Students, see here. Both the side denominator is exactly, yes. Say, both the side denominator. कैसा इनका डिनोमिनेटर? इसका 5 अपॉन 4 में डिनोमिनेटर 4 है एंड 1 अपॉन 4 में डिनोमिनेटर 4 है एंड बोथ द नंबर आर कॉमन. एग्जैक्टली. नाउ हियर बोथ द नंबर आर कॉमन. ठीक है. सो अब हमको देखना है कि न्यूमरेटर के साथ हम कंपेयर करेंगे. ओके. तो माइनस 5 नेगेटिव है और ये 1 जो है वो पॉजिटिव है. तो पॉजिटिव नंबर इज ऑलवेज ग्रेटर देन नेगेटिव नंबर. ओके. जैसा हमने यहाँ स्टेटमेंट लिखे है ना, वैसा ऐसे ही हमको समझना है कि पॉजिटिव नंबर जो होते हैं वो ग्रेटर होते हैं किसके कंपैरिजन में? नेगेटिव नंबर के कंपैरिजन में. ठीक है. सो लेट स्टार्ट विथ सोल्यूशन. ये वी विल राइट सोल्यूशन. वी नो दैट अ negative number is always less than positive number. समझ में? That means positive number होते हैं वो greater होते हैं किसके comparison में? Negative के comparison में. Okay? That means negative number is less than positive number. Okay? So here minus 5 is less than positive 1. Minus 5 is less than positive 1. Is that clear? So here which side is greater, left hand side or right hand side? Yes, देखो ना, minus 5 left hand side पे है और ये जो 1 है, positive 1, वो right hand side पे. So which number is greater? Exactly, 1 is greater and 1 is on right hand side. That means 1 upon 4 is greater. So we will write here, minus 5 upon 4 is less than 1 upon 4. So here minus 5 upon 4 is less than 1 upon 4. Is that clear, students? Yes? Okay. Now let's start sub-question 5. Here sub-question 5. 40 upon 29, comma 141 upon 29. See students, 40 upon 29. 40 is the numerator, 29 is the denominator. 141 upon 29. So here 141 is the numerator and 29 is the denominator. Okay. So if 29, both the side 29. See here, you can see both the side 29 is common denominator, equal denominator. Yes, it is equal denominator. Both the side it's carry equal denominator. Okay. So here we will compare numerator. हम यहाँ पर numerator के साथ ही compare करेंगे क्योंकि denominator तो equal है, common है ना, तो उनके साथ तो comparison हो नहीं सकता. तो comparison हम देखेंगे numerator के साथ. तो दोनों ही number, left hand side का जो 40 है वो भी positive है और right hand side पे जो 141 है that number is also positive number. Okay? So if both number are positive rational integer तो हमको ये देखना है कि एक्चुअल में कौन सा नंबर ग्रेटर है. इज दैट क्लियर? समझ में आया? जब अगर नेगेटिव साइन अगर होती माइनस 40 और माइनस 41 तो हम लोग यहाँ पर स्मॉलर नंबर को ग्रेटर बताते क्योंकि नेगेटिव में जो नंबर छोटा होता है एक्चुअली वही नंबर ग्रेटर होता है कंपैरिजन में. इज दैट क्लियर? नाउ हियर माइनस 40 में है ये प्लस 40 है. ओके. यानी कि पॉजिटिव 40 एंड पॉजिटिव 141. सो विच नंबर इज ग्रेटर? यस यस, 141 अपॉन 29 इज ग्रेटर. सो हियर वी विल राइट स्टेटमेंट. वी नो दैट 40 इज लेस देन 141. दैट मींस 141 इज ग्रेटर नंबर. यस. सो हियर वी आर राइटिंग स्टेटमेंट. वी नो दैट 40 is less than 141. That means 40 upon 29, left hand side, 40 upon 29 is less than 141 upon 29. Is that clear, students? So here right hand side is greater compared to left hand side because both the side carry positive rational integer. Is that clear? Okay, now let's proceed with sum number 6.
6 minus 17 upon 20, comma minus 13 upon 20. Here students, both the sides see, left hand side as well as right hand side, both numbers are carrying negative sign, okay? And here both the number carry equal denominator, minus 17 upon 20, minus 12, minus 13 upon 20, minus 17 upon 20 and minus 13 upon 20, okay? Minus 17 upon 20, minus 13 upon 20, both the side equal denominator, okay? So here we will compare the numerator and we will check which number is greater, okay? आप सबको पता है, मैंने जैसे आपको examples में और rules में ये explain किया था कि जो number negative में छोटा होता है, actually वही number comparison में बड़ा होता है. तो minus 17 और minus 13 का अगर हम comparison करते हैं, ये minus 17 और minus 13 का अगर comparison करते हैं, तो minus 13 greater है. किसके comparison में? Minus 17 के. Why? Because both number are in negative और 17 जो है, बड़ा है. ठीक है? जब वो positive है. ठीक है? लेकिन जब negative है, तो 17, minus 17 smaller number compared to minus 13. यानि कि minus में जो number छोटे होते हैं, actually वो ही number greater होते हैं, ठीक है? So here we know that minus 17 is less than minus 13. Minus 17 is less than minus 13. That means left hand side is less than right hand side. That means minus 17 upon 20 is less than minus 13 upon 20. See your answer. Minus 17 upon 20 less than minus 13 upon 20. Is that clear, students? Yes. So in this way, we finish our sum number 6. Now next, sum number 7. Let's start sum number. Sum number 7, 15 upon 12, comma 7 upon 16. Here, both the side denominator are not common. They are not equal. Both the denominator are not equal. They are not equal denominator. Okay. So here we have to make first equal denominator. So let's start with solution. So here solution 15 upon 12. First we will take 15 upon 12 and we will make equal denominator. यहाँ जो 12 है और 16 है, both the denominator are different. तो हमको क्या करना है? इनका कॉमन LCM निकालना है, ठीक है? लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल जो आपने पढ़े हो ना, वो हमको अप्लाई करना है टेक्निक यहाँ पर, ठीक है? तो हम क्या करेंगे? 12 को मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, ठीक है? 12 को मल्टीप्लाई करेंगे 4 से और देखेंगे, ठीक है? तो जो नंबर डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई होगा, द सेम नंबर न्यूमरेटर में भी हमको वही नंबर से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है? तो 12 मल्टीप्लाई बाय 4 एंड 15 मल्टीप्लाई बाय 4. Is that clear? 15 upon 12 is equal to 15 multiplied by 4 divided by 12 multiplied by 4. Why we are doing this? To get equal denominator. Okay. So here, see the answer. Red box. 15 into 4, 60. And 12 into 4, 48. Okay. So here, 60 upon 48. Now, we will do the same thing with 7 upon 16. So here we will write 7 upon 16 is equal to, abhi dekho 12 ko 4 se multiply kiye the na apne, abhi 16 ko 3 se multiply karenge, kyunki 12 ke table mein 12 into 4 karte hum to 48 aata hai. Okay, to 16 into 3 kitna aayega? Yes, 16 into 3 kitna aayega? 48 आएगा. Is that clear? हमको ये देखना है कि 16 के टेबल में 48 कब आता है. ऐसा नंबर चाहिए डिनोमिनेटर में जिसमें 12 में भी वो 12 के टेबल में भी वो नंबर आए और 16 के टेबल में भी वो नंबर आए. तो ऐसा कौन सा नंबर है जो दोनों टेबल में मतलब आ सकता है? तो वो नंबर है 48. 48 12 के टेबल में 12 4 है एंड 48 16 के टेबल में 16 3 है.
ठीक है, तो जो 48 है वो टू टेबल में इजीली डिवाइड होता है, तो वन इज 12 एंड सेकेंड वन इज 16, ठीक है। सो हियर वी विल मल्टीप्लाई 12 इंटू 14, सेम थिंग न्यूमरेटर 15 इंटू 4, नाउ हियर 7 इंटू 3 अपॉन 16 इंटू 3, 16 इंटू 3 48 एंड 7 3 इज 21, सो हियर 21 अपॉन 48। सी स्टूडेंट्स, नाउ बोथ द साइड डिनोमिनेटर आर यस इक्वल, तो जो अनइक्वल डिनोमिनेटर थे अब सॉल्व करने के बाद हमको वो इक्वल डिनोमिनेटर मिले। ओके, तो अभी कंपैरिजन डिनोमिनेटर के साथ नहीं है, नाउ वी आर कंपेयरिंग द न्यूमरेटर, सो हियर फर्स्ट 60 एंड हियर 21, सो 60 इज ग्रेटर और 21, बोथ द नंबर आर पॉजिटिव ना, 60 is also a positive rational integer and 21 is also a positive rational integer. So which number is greater? Yes, exactly, you are correct. 60 is greater than 21. Okay, so 60 is greater than 21. That means 60 upon 48 is greater than 21 upon 48. Is that clear, students? Yes. Okay, now let's start sum number 8. Here first we will write 15 upon 12 is greater than 7 upon 16. Why? Because left hand side is greater than right hand side. 60 upon 48 is greater than 21 upon 48. Now 15 upon 12 is greater than 7 upon 16. Yes. Now let's start sum number 8. Sum number 8. Concentrate here, minus 25 upon 8, comma, minus 9 upon 4. See students, here 12 and 16 both are unequal denominator. Here also 8 and 4 both are unequal denominator. Here the condition is positive rational integer and here the condition is negative rational integer. Why? Because both the side negative rational integer is there. Okay, so what to do now? हम 8 के टेबल में 4 नहीं डिवाइड कर सकते, लेकिन 4 के टेबल में देख सकते हैं ना हम कि 8 कब आता है। यस, 4 को ऐसे कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको 8 मिलेगा। यस, तो 4 टू से 8 मिलेगा, तो जो नंबर को आप डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करोगे सेम नंबर को आपको न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करना है। तो बेटर रिमेंबर, फर्स्ट जो 21 अपॉन 8 है ना, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, ये एज इट इज आएगा। तो लेट अस फर्स्ट कंपेयर 25 अपॉन 8 एंड 9 अपॉन 4। यहाँ से मैंने कुछ देर के लिए नेगेटिव की जो साइन है, माइनस साइन, वो रिमूव की है, ठीक है, लास्ट में हम अप्लाई करेंगे, ठीक है। सो हियर माइनस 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 यस माइनस 25 अपॉन 8 कॉमा माइनस 9 अपॉन 4, इसमें से नेगेटिव साइन कुछ टाइम के लिए हमने इसको रिमूव किए हैं। तो लेट अस फर्स्ट कंपेयर 25 अपॉन 8 एंड 9 अपॉन 4। नाउ सी, फर्स्ट वी विल टेक 25 अपॉन 8, इसमें कोई चेंजेस नहीं करना है आपको, नो परिवर्तन इन 25 अपॉन 8, ये एज इट इज रहना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, 8 वन ज 8 एंड 25 वन ज 25 लेंगे। व्हाई? बिकॉज 4 के टेबल में हम सर्च करेंगे ना कि 8 कब आने वाला है। यस, सो हियर हम देखते हैं स्टेटमेंट नंबर 1, 25 अपॉन 8 इज इक्वल टू 8 वन ज 8, सेम जो नंबर डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई होता है सेम नंबर मल्टीप्लाई न्यूमरेटर में होगा। तो 25 मल्टीप्लाई बाय 1, सो हियर 25 वन जर 25 अपॉन 8 वन जर 8, सी हियर 25 अपॉन 8। नाउ लेट्स डू द सेम थिंग विद अदर नंबर 9 अपॉन 4, बट यहाँ क्या होगा, हम देखेंगे 4 के टेबल में 8 कब आता है। यस, 4 के टेबल में 8 कब मल्टीप्लाई करेंगे तो कब मिलेंगे हमको, तो 4 मल्टीप्लाई बाय 2, तो जो नंबर से आप डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करोगे सेम नंबर को आपको न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करना है। सो 9 टू ज 18 एंड 4 टू ज 8। नाउ स्टूडेंट सी, अनइक्वल डिनोमिनेटर अब कैसे बन गया है, इक्वल डिनोमिनेटर, इज दैट क्लियर। नाउ वी फॉर्म इक्वल डिनोमिनेटर, तो कंपैरिजन डिनोमिनेटर के साथ नहीं है, कंपैरिजन किसके साथ है, न्यूमरेटर के साथ है, ठीक है। अगर ये दोनों पॉजिटिव रैशनल इंटीजर है, 25 अपॉन 8 एंड 18 अपॉन 8, तो 25 अपॉन 8 ग्रेटर है, बट अब
अगर ये नेगेटिव रैशनल इंटीजर है तो यहाँ पर अगर -25/8 और -18/8 है तो कौन सा नंबर है? मैंने आपको क्या कहा है, जो नेगेटिव में छोटा नंबर होता है एक्चुअली वो ही नंबर बड़ा होता है, तो इन दोनों में से स्मॉलर नंबर कौन सा है? यस यू आर राइट, 18/8 इज स्मॉलर नंबर, तो कंपैरिजन में 18/8 जो है वो ग्रेटर है. क्यों? क्योंकि वो नेगेटिव नंबर है. व्हाई? बिकॉज इट इज नेगेटिव नंबर. सो हियर 25, पॉजिटिव 25/8 इज ग्रेटर देन 9/4. पॉजिटिव 25/8 इज ग्रेटर देन 9/4, बट -25/8 इज लेस देन -9/4. सी हियर, -25/8 इज लेस देन -9/4. इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स? यस. ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट सम नंबर 9. सम नंबर 9, 12/15, 3/5. सी स्टूडेंट, हियर अगेन डिनोमिनेटर आर नॉट कॉमन. जब डिनोमिनेटर कॉमन नहीं है, इन दैट केस वी हैव टू मेक डिनोमिनेटर कॉमन. हमको डिनोमिनेटर को कॉमन क्रिएट करना होगा. समझ में आया? तो यहाँ पर जो कंडीशन है 12/15 है, बट यहाँ 3/5 है. तो 15 के टेबल में 5 इज नॉट पॉसिबल बिकॉज 15 इज ग्रेटर नंबर एंड 5 इज स्मॉलर. बट 5 के टेबल में 15 की पॉसिबिलिटी है. ठीक है, तो हम क्या करेंगे? सेम थिंग, 12 वन्स 12 एंड 15 वन्स 15. 12/15 को एज इट इज रहने देंगे, बट हियर 5 विल मल्टीप्लाई बाय 5 के टेबल में 15 व्हेन इट कम. यस, 5 के टेबल में 15 कब आता है? 5 3 15. तो जो नंबर डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई आएगा, सेम नंबर न्यूमरेटर में भी. ठीक है, तो फर्स्ट कंडीशन जो है 12/15 की, वो एज इट इज रहेगी, क्योंकि जो नंबर को हम 1 से मल्टीप्लाई करते हैं हमको कांस्टेंट वही नंबर मिलता है, यानी कि उसमें नो चेंजेस. ठीक है, सो 12/15 विल रिमेन सेम इफ वी मल्टीप्लाई बाय 1. ठीक है, सो हियर सॉल्यूशन, 12/15 इज इक्वल टू 12 वन्स 12 15 वन्स 15. See here, 12/15. इसमें no changes. Why? Because we are multiplying the number by 1. Is that clear? 12 ones are 12 and 15 ones are 15. Now next, 3/5. So 3/5. तो 5 के टेबल में 15, 5 3 15 आता है. 5 3 15. ठीक है, हमको डिनोमिनेटर इक्वल चाहिए. तो जो नंबर आप डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे, आपको वही नंबर न्यूमरेटर से भी मल्टीप्लाई करना है. इज दैट क्लियर माय स्टूडेंट्स? यस. ओके, नाउ 3 3 9 एंड 5 3 15. यस, नाउ 3 3 9 एंड 5 3 15. नाउ सी हियर, बोथ द साइड डिनोमिनेटर आर इक्वल, बट डिनोमिनेटर इक्वल है, बट क्या दोनों की न्यूमरेटर इक्वल है? यस नो, हियर न्यूमरेटर इज 12 एंड हियर न्यूमरेटर इज 9 एंड बोथ आर पॉजिटिव रैशनल इंटीजर. तो जब पॉजिटिव रैशनल इंटीजर है, तब हमको देखना है कि कौन सा नंबर जो है वो एक्चुअली बड़ा है. तो 12/15 जो है वो ग्रेटर है 9/15 के. व्हाई? बिकॉज दिस both these numbers are positive rational integer. Is that clear? So here we will write new statement. Now 12/15 is greater than 9/15. So 12/15 is greater than 9/15. That means left hand side is greater than right hand side. Yes. So here we will write 12/15 is greater than 3/5. Last question from practice set 1.2. That is question 10, -7/11, -3/4. Students, here both the side denominator are not common. They both are different.
Okay, they are not equal. So here we have to make them equal. Okay, so here 11 will multiply by 4 and 4 will multiply by 11. कॉमन एलसीएम चाहिए हमको यहाँ पर, ठीक है। डिनोमिनेटर जो है वो हमको कॉमन एलसीएम मिलना चाहिए। अगर ऐसा है तो ही तो हम कंपैरिजन कर सकते हैं। यस, बिकॉज वी आर कंपेयरिंग द न्यूमरेटर नॉट डिनोमिनेटर, सो वी आर क्रिएटिंग डिनोमिनेटर इक्वल। सो हियर फर्स्ट सॉल्यूशन। नाउ यहाँ पर जो नेगेटिव साइन है माइनस सेवन अपॉन इलेवन एंड माइनस थ्री अपॉन फोर, वी विल रिमूव दिस नेगेटिव साइन। इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स? सो हियर सेवन अपॉन इलेवन एंड थ्री अपॉन फोर। सो हियर लेट अस फर्स्ट कंपेयर सेवन अपॉन इलेवन एंड थ्री अपॉन फोर। सिंपली वी रिमूव दिस नेगेटिव साइन, बट आफ्टर सॉल्विंग द सम्स ना लास्ट व्हेन वी राइट आंसर वी विल पुट अगेन दैट नेगेटिव साइन to our answer, okay, what we solve. So here let us first compare 7 upon 11 and 3 upon 4. Now next step, 7 upon 11, 11 will multiply by 4. To get equal denominator, we simply multiply the denominators. So 11 into 4, and जो नंबर हम डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर रहे हैं सेम नंबर वी हैव टू मल्टीप्लाई ऑन न्यूमरेटर। So 7 into 4, 28, and 11 into 4, 44. Now here, 7 fours are 28 and 11 fours are 44. Okay, now next 3 upon 4. So we will write here 3 upon 4, but 4 will multiply by, yes, 11, because 11 are multiplied by 4, na? So 4 will multiply by 11. So here, 3 upon 4 multiply by 11. 3 upon 4, 3 into 11 and 4 into 11, 3 into 11 and 4 into 11. So here 3 into 11, 33 and 4 into 11, 44. Is that clear students? Yes, 3 into 11, 33 and 4 into 11, 44. Now next step. Now here 28 upon 44 and 33 upon 44, both the sides are positive. Yes, that means which number is greater? Yes, which number is greater? This number or this number? Yes, which number is greater? See here, 28 upon 44 or 33 upon 44, which number is greater? 33 upon 44 is greater na, positive number. That means अगर negative है तो क्या करना है हमको, जो छोटा number है वो बड़ा है, लेकिन positive में हमको ये देखना है जो number actually बड़ा है वो ही हम देखेंगे greater है, ठीक है। तो अब इन दोनों में से which number is smaller? This is smaller. So here minus 7 upon 11 इसके लिए है and minus 3 upon 4 33 upon 44 के लिए है. That means which side is smaller? Minus 28 upon 44 is smaller. That means actually this number is greater. 28 upon 44 is greater. Left hand side is greater. Is that clear? So now here solution. Minus 7 upon 11 is greater than minus 3 upon 4. Is that clear students? In this way we finish practice set 1.2. So students, solve this practice set 1.2.